ये हम लोगों ने तंदूरी बना रहे हैं रात के टाइम पे, और तंदूरी में आप देख सकते हो कितने 3 तिल्लियाँ लगा रखी हैं, 3 सेट है, और हमने पूरा 1 kg बनाया था पूरा, और रात का टाइम हो रखा है, मज़ा सा आ रहा है। इससे ज़्यादा और क्या चाहिए हो फ्रेंड्स। और अभी हम चक्राता में है, रात का टाइम है, आज सैटरडे है, और ये हमारा यानी कि प्रोग्राम है जो भी कुछ है तंदूरी का। कल हम यहाँ से निकल जाएंगे, तो आज की रात एंजॉय करते हुए।